Hi guys, welcome to Course Management Classes. My name is Nitesh and we are discussing BHU previous year exams. Till now we have discussed two previous year exams. Right now we are discussing about 2017 BHU entrance exam for MCA. Okay, so as you know, I am discussing your aptitude part and Grover sir is for maths part. So I'll give you the solution and the hint and how to solve the kind of question they give in the exams. These 40 question, how can you solve this question, that I'll tell you in this lecture. Chaliye, let's start with the first one. The first question came from coding decoding part. In certain code, plant is written as in this form, dollar at the rate 2 star hash, and same way yield is written in some code word, right? So how is delay written in that code? How is delay written in that code? So as you know that in coding decoding, this kind of question, when some symbols or some numbers are coded in a, some numbers and letters are coded in a symbol, then they do not have any logic behind that. You can see the position of a letter and position of symbol are assigned, they resembles the same thing, that the letter code of the letter is the code of the symbol that assigned on the same position as that of letter. So plant, in the plant P is in the first position, same way dollar is in the first position, so the symbol for letter P is dollar. Similarly for A, at the rate I 2 N A T hashtag, this way we get to know the coding of these letters. So accordingly I have to find out the coding of delay. So I have to choose the codes of these letters from the given letters. So we have D here, D coded as percentage, E coded as 4, L coded as at the date, similarly A coded as at L coded as at the rate, A coded as 2, and Y coded as beta. So this is the code of my given letter. So the answer will be option number D. Option number D is the right answer for this question. Okay, aage chalte hain. Next question. How many meaningful English words can be formed with the letter ARILT using each word only once in that letter? तो मेरे को सभी के सभी वर्ड यूज करने हैं और उसके बेसिस पे मेरे को देखना है कितने मीनिंगफुल वर्ड बन सकते हैं. तो जब मैंने इसके मीनिंगफुल वर्ड देखे हम इन पांचों लेटर्स का यूज करके, तो मेरे पास दो बनते हैं, एक ट्रायल और एक बनता है मेरा ट्रायल. तो दो मेरे पास बने ये वर्ड इसका यूज करके, तो इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर बी. आगे देखिए, बी सेड A's father is the only brother of my sister's son. B said A's father is the A's father is the only brother is the only brother तो किसी इसकी बात कर रहा, of my sister's son, मेरी सिस्टर का जो सन है उसका अकेला बेटा है कौन, ए का, ए के एज फादर. ठीक है, तो ये हो गया मेरा इसका जो हम कह सकते हैं ट्री. ठीक है, ये होगी मेरी फैमिली ट्री, और यहाँ के इसके बेसिस पे वो कह रहा है एज फादर डी से कैसे रिलेट करते हैं, डी से रिलेट कैसे करते हैं, वो डी का डी जो है एज फादर जो है वो नेफ्यू है किसके, डी के. ठीक है, तो ये कुछ मैंने बताया कि जो हम फीमेल को लिखते हैं तो सर्कल में लिखते हैं, मेल को लिखते हैं तो बॉक्स में लिखते हैं, ब्लड रिलेशन में हम सिंगल लाइन मारते हैं, मैरिज के केस में हम ट्रिपल लाइन, कुछ कोई ट्रिपल ले लेता है, कोई डबल ले लेता है, इट्स अप टू यू आपने कौन सी लेनी है. एक सिंगल लाइन आपकी फिक्स है कि ब्लड रिलेशन में होती है, ट्रिपल और डबल आप ले सकते हो मैरिज के केस में. ठीक है, चलिए आगे देखिए. इफ ए इज कोटेड एज 1, बी इज कोटेड एज 3, सी इज कोटेड एज 5, सो ऑन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द न्यूमेरिकल वैल्यू ऑफ द वर्ड फीस्ट.
तो मेरे को सभी न्यूमेरिकल सभी लेटर्स की कोडिंग जो है एक ऑड नंबर में हुई है, रैंकिंग के बेसिस पे। ए की 1 है, बी की 3 है, सी की 5 है, ऐसे डी की 7 होगी, ई की 9 होगी, इस तरह से वो रैंक किया गया। तो उसके बेसिस पे मैंने देखा एफ की मेरी कोडिंग हो रही है 11, ए की 1, जेड की मेरी हो रही है 51, ई की 9 और डी की 7। ठीक है, तो ये मेरी इनकी कोडिंग आ गई। अब ये कह रहा है कि फेस्ड वर्ड टोटल जो है उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी, मैंने सबको ऐड कर दिया, मेरी वैल्यू कितनी है 7। ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका राइट आंसर। चलिए आगे देखिए, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ वर्ड्स हैज द सेम रिलेशनशिप एज फैन एंड हीट। फैन क्या है, ये फैन और हीट का रिलेशनशिप क्या है, जब हमारा हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर हॉट हो, हीट हो, हीटेड क्या कहते हैं, गर्मियों के टाइम पे जब हीट होती है तब हम फैन का यूज करते हैं, तो उसको कह सकते हैं कि किस टाइम पे वो यूज होता है, किसको ओवरकम करने के लिए वो यूज हो रहा है, हीट को। वाटर किसके लिए, ड्रिंकिंग के लिए, चलो ये हम नहीं कह सकते। लाइट नाइट में, ये भी ठीक है। फूड हंगर में, और एयर ब्रीथ करने के लिए, चलो ये सब तो हो गया, लेकिन फूड का काम क्या है, हंगर मिटाना। फूड का काम क्या है, हंगर मिटाना। तो जब हमें हंगर, हमें जब भूख लगती है तब हम फूड खाते हैं, तो ये मेरा जो है इसके साथ काफी मैच कर रहा है कि जब हमें गर्मी लगती है, जब हीट हमें महसूस होती है, तो हम फैन का यूज करते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है ये वाटर ड्रिंक के केस में नहीं है, जब हम ड्रिंक करते हैं तो वाटर नहीं, ये उस तरह से नहीं बन रहा। जब हम नाइट होती है तो लाइट, लाइट तो सुबह भी होती है, जब हम ब्रीथ करते हैं तो नो। जिस चीज की जब रिक्वायरमेंट हमें पड़ती है कि ये चीज का अब हम यूज करेंगे, कब करेंगे, फूड का, जैसे हम जब हमें हंगर लगती है और फैन का हीट। तो इसके बेसिस पे सी जो मेरा ऑप्शन है बिल्कुल सही बैठ रहा है, सी जो मेरा ऑप्शन है बिल्कुल सही बैठ रहा है। क्यू टाइप्स फास्टर देन आर बट नॉट एज फास्ट एज बी, डी टाइप्स फास्टर देन आर। देखो बिल्कुल इसी के बेसिस पे मैं बनाता रहा, ये तो मेरा नीचे आपको रैंकिंग दिख रहा है ना, ये मैंने बिल्कुल लाइन के बेसिस पे बनाई है, क्यू टाइप फास्टर देन आर बट नॉट एज फास्ट एज बी, मतलब बी उसके आगे है। ठीक है, और टी टाइप फास्टर देन आर, टी इसके फास्टर है, टी आगे कहीं पे भी हो सकता है। ठीक है, एस टाइप फास्टर देन बी, एस टाइप फास्टर देन बी, S type faster than B। अब T जो है वो मेरा कहीं भी हो सकता है, वो यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, और यहाँ पे भी हो सकता है। इसकी पोजीशन को लेके मेरे को कुछ क्लियर नहीं है। ठीक है, तो अगर मैं इस वे से कर रहा हूँ, ये फास्टेस्ट जो है इस साइड है, जैसे मैंने उधर बना दिया था, देखो सेम है, अगर मैं उसको रिवर्स कर दूं तो उस साइड आ जाएगा, तो मेरे को फास्टेस्ट जो है वो पता नहीं लग रहा, क्योंकि T की पोजीशन मेरे को क्लियर है, टी की पोजीशन मेरे को क्लियर नहीं है, इसलिए मेरे को फास्टेस्ट पता नहीं लग रहा है। इसलिए हम इसका क्या करेंगे, डाटा ही नहीं, डाटा मेरे पास पूरा नहीं है जिससे मैं बता सकूं कि जो मेरा फास्टर है इसमें से कौन। आगे देखिए, सिलेक्ट द मिसिंग नंबर फ्रॉम द गिवन रिस्पॉन्सेज। तो देखो 0, 7, 26 और 63। तो जब मैंने इसको ध्यान से देखा तो ये क्यूब का एक माइनस हो रहा है, क्यूब का एक माइनस हो रहा है। 1 क्यूब -1 करूं तो 0 आ रहा है, 2 क्यूब -1 करो तो 7 आ रहा है, 3 क्यूब -1 करो 26, 4 क्यूब -1 करो 63। इसके बेसिस पे जो आगे का लेटर होगा वो क्या होगा, 5 क्यूब -1 विच इज 125 -1 124। आंसर क्या होगा मेरा, ऑप्शन नंबर ए 124, ऑप्शन नंबर ए 124। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 8। ये जो क्वेश्चन है मेरा एनालॉजी के ऊपर बेस्ड है। रीजनिंग में हमारा क्या यूज होता है, लॉजिक यूज होता है, राइट। रीजनिंग में हमारा लॉजिक यूज होता है, उसी के बेसिस पे टेल मी साइंस में हमारे क्या यूज होते हैं। साइंस में हमारे फैक्ट्स यूज होते हैं, जो हमारे पास फैक्ट्स होते हैं उसके बेसिस पे साइंस है, उसके बेसिस पे साइंस है। तो इसके ऊपर जो क्वेश्चन, इसका आंसर आएगा एनालॉजी के बेसिस पे, ऑप्शन नंबर बी फैक्ट्स आएगा। ठीक है, आगे देखिए, पेटल इज फॉर फ्लावर एंड ब्रांच इज फॉर, देखो फ्लावर का एक पार्ट है पेटल, जो उसकी एक पंखुड़ी होती है उसको हम पेटल कहते हैं, राइट। तो फ्लावर का एक पार्ट है पेटल, उसी तरह ब्रांच किसका पार्ट है, ट्री का पार्ट है। तो मैं इसका क्या आंसर लूंगा, इसका ऑप्शन नंबर सी ट्री आएगा। ठीक है, नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिए, इसमें कोडिंग की हुई है आपकी, इजॉट इज इक्वल टू KPUZ, सिमिलरली उसको CHMR की कोडिंग बतानी है कैसे है। तो
मैंने इसकी कोडिंग देखी क्या हो रहा है, इसकी रैंकिंग जो है लेटर रैंकिंग जो है वो 6 ऐड हो रही है, 6 ऐड हो रही है, राइट 6 ऐड हो रही है इसकी लेटर रैंकिंग। उसके बेसिस पे मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे 6 ऐड करके देख रहा हूँ, तो मेरा जो कोड बन रहा है इसका CHMR का वो क्या बन रहा है, INSX, INXX मेरा कोड बन रहा है, और मेरा ऑप्शन में भी गिवन है ऑप्शन नंबर सी, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी INXX। आगे देखिए मेरा नंबर्स के ऊपर कोडिंग आ गई, 5:265। अब 5 और 265 में आप क्या रिलेशन दिखा सकते हैं, 5 का जो पावर 4 है, 5 की पावर जो 4 है उसका वैल्यू क्या होता है, 265, 625। सिमिलरली 3 की पावर 4 की क्या वैल्यू होगी, 81। तो इस बेसिस पे चलूंगा तो मेरा आंसर 81 आएगा, तो मेरा ऑप्शन में भी आंसर है कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी 81। आगे चलिए नाउ, अब मेरा जो क्वेश्चन आ रहा है वो कैलेंडर के ऊपर आ रहा है, कैलेंडर के ऊपर क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन दे रहा है, इफ द फोर्थ डे ऑफ अ मंथ इज अ मंडे, व्हाट डे विल बी द फोर्थ डे आफ्टर थर्ड सैटरडे ऑफ द मंथ। ठीक है, आप मेरे को एक क्वेश्चन बता, आप एक सवाल आपसे पूछता हूँ कि सैटरडे, थर्ड सैटरडे की बात कर रहा है, थर्ड सैटरडे की बात कर रहा है, कोई ये बता सकता है फर्स्ट सैटरडे कब आएगा। फोर्थ डे में मान लो, फोर्थ जैन की बात कर रहा हूँ, फोर्थ जैन में मंडे है, तो सैटरडे फर्स्ट कब आ रहा है, फोर्थ जैन में मंडे है, तो थर्ड में आपका क्या होगा, संडे, सेकंड में आपका क्या होगा, सैटरडे। तो पहला सैटरडे कब आ रहा है, सेकंड डेट को, सेकंड डेट को आपका पहला सैटरडे आ रहा है, उसके बेसिस पे थर्ड सैटरडे कब आएगा, उसके बेसिस पे थर्ड सैटरडे कब आएगा आपका, 16 को, 14 + 2 किया मैंने 16 को, तो थर्ड सैटरडे से 4 दिन आगे की बात बतानी है, तो 16 को तो मेरा सेकंड थर्ड सैटरडे है, उससे 4 दिन आगे क्या आ जाएगा, 16 + 4 20, तो 20th जो है वो मेरी डेट आ जाएगी इसके अकॉर्डिंग, 12th क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो होगा मेरा सही आंसर होगा। चलिए आगे देखिए, आगे जो मेरा क्वेश्चन है डायरेक्शन के ऊपर है, अबे मूव 60 मीटर वेस्ट, तो ये देखो मैंने 60 मीटर वेस्ट इसको मूव करवा दिया, देन आफ्टर ही टर्न्स लेफ्ट, तो इसके टर्न लेफ्ट टर्न किया, लेफ्ट टर्न जो है हमेशा एंटी क्लॉकवाइज होता है, तो लेफ्ट टर्न किया वो नीचे आ गया कहाँ, साउथ की तरफ, साउथ की तरफ 40 चला, फिर आफ्टर वो लेफ्ट टर्न किया और उसने वो 60 मूव कर गया, तो वो अपने कोऑर्डिनेट्स के ऊपर आ गया, वो अपने कोऑर्डिनेट्स के ऊपर आ गया, वाई एक्सिस एक्सिस के ऊपर आ गया, वाई एक्स के ऊपर, फाइनली ही टर्न्स टू द राइट, यहाँ से वो राइट टर्न किया, 20 और मूव किया, तो 40 तो ये पहले ही मूव कर गया था साउथ साइड, 20 और साउथ साइड मूव किया, तो टोटल जो है वो 60 किलोमीटर हो गया, टोटल जो है वो 60 किलोमीटर हो गया, तो इसका आंसर क्या आया, ऑप्शन नंबर बी 60। ए नहीं आएगा, इसका ऑप्शन क्या आएगा, बी आएगा, इसका ऑप्शन क्या आएगा, बी आएगा। ठीक है, इसका ऑप्शन जो आएगा बी आएगा। तो हमारे डायरेक्शन के क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, इसका बिल्कुल सिंपल है, कोई उसमें आपका ना ही पाइथागोरस थ्योरम लग रहा है, ठीक है, और ना ही कोई ऐसा है कि एंड से मेरे को निकालना है और स्टार्टिंग का मेरे को बताना है, राइट, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें रीजनिंग के बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप पजल में जो आप पजल में फंस सकते हो, या एज वेल एज ये जो आपके आ रहे हैं अभी कौन से सीरीज में फंस सकते हो, सीरीज देखो बहुत ही ये भी सीरीज जो है वो बहुत ही सिंपल है, क्या है, 96, 86, 79, 72, 65, 59, इसमें मेरे को बताना है कि कौन सा सीरीज का जो मेरा नंबर है वो रॉन्ग है, तो मैंने इन तीनों इन सभी सीरीज में एक डिफरेंस देखा, डिफरेंस मेरा क्या आ रहा है, -7, ठीक है, 7 कम हो रहा है, आगे देखो तब भी 7 कम हो रहा है, इसमें भी 7 कम हो रहा है, इसमें भी 7 कम हो रहा है, लेकिन यहाँ पे 7 की जगह 6 हो गया था, यहाँ पे 7 की जगह 6 हो गया था, तो ये मेरा जो नंबर है वो गलत है, इसकी जगह क्या आएगा, 58, इसकी जगह क्या आएगा, 58, तो मेरा जो रॉन्ग नंबर है इन दी सीरीज क्या है, ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मिसिंग नंबर है, मिसिंग नंबर हमारे कभी डायग्राम्स में आ जाते हैं, कभी ऐसे मैट्रिक्स में होते हैं, तो लॉजिक देखना होता है कि क्या हो रहा है, राइट, तो देखो यहाँ पे मिसिंग नंबर का ये जो बन रहा है, 6, 8, 32, 144, 8, 5, 37, 256, 155, 9, और यहाँ पे मेरे को बताना है क्या होगा, यहाँ पे मेरे को बताना है क्या होगा, तो देखो मैंने देखा क्या हो रहा है ये, कि ये जो मेरा नंबर आ रहा है, ये जो मेरा नंबर आ रहा है वो किसके इक्वल आ रहा है, ये मेरे 685 जो आए हैं वो किसके इक्वल आ रहा है, मैंने क्या किया, 144 में, 144 में अगर मैं 24 डिवाइड करूंगा तो मेरा आ रहा 6, 256 में अगर मैं 32 डिवाइड करूंगा मेरा आ रहा 8, तो मेरे को 150 में, 150 में कितने
इतना डिवाइड करना पड़ेगा 30, तब जाके मेरा आएगा 5। ये नंबर कहाँ से आ रहे हैं? ये जो नंबर मैं लिख रहा हूँ ये कहाँ से आ रहे हैं? ध्यान दो, ये जो 24 लिखा मैंने क्या लिखा? इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस 24। 32 मैंने लिखा, इन दोनों का डिफरेंस लिखा 37 और 35 का डिफरेंस 32। अब यहाँ पे जो 30 लिख रहा हूँ ना, इन दोनों का डिफरेंस होना चाहिए। दैट मीन्स अगर यहाँ पे 9 है तो यहाँ पे 39 होना चाहिए। इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, 39। आगे चलिए। आर्टिस्ट इज टू पेंटिंग एज सेनेटर इज टू, आर्टिस्ट का काम क्या क्या होता है? पेंटिंग करना। और सेनेटर का काम क्या होता है? लॉ मेंटेन करना, राइट? लॉ और गवर्नेंस मेंटेन करना, और इसका काम होता है, सेनेटर का काम होता है लॉ और गवर्नेंस मेंटेन करना। तो इसका आंसर जो आएगा ऑप्शन नंबर बी, लॉ आएगा। ठीक है, आगे चलिए। देखिए, ए कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 24 डेज व्हाइल बी कैन डू इट इन 16 डेज विद द हेल्प ऑफ सी, दे कैन फिनिश इट इन 8 डेज, सी अलोन कैन डू द वर्क इन हाउ मेनी डेज। मैंने आपको जो टाइम एंड वर्क करवाया हुआ है, जिस हिसाब से करवाया हुआ, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको आराम से हो जाएगा। आपके टफ क्वेश्चन भी उसमें आप कर सकते हो, जिस तरह से मैंने आपको टाइम एंड वर्क करवाया हुआ। करना क्या होता है? मेरे पास 2 डेज दिए हुए हैं जिसमें काम पूरा हो रहा है। एक तो 24 दिया हुआ और एक 16 दिया हुआ, तो 24 16 दिया हुआ और एक 8 दिया हुआ जिसमें काम पूरा हो रहा है। इसके बेसिस पे मेरा क्या आ गया यहाँ पे? मेरा टोटल वर्क, टोटल वर्क कैसे आ गया? मैंने उसमें उसका एलसीएम ले लिया 24 16 और 8 करके, आ गया मेरा 48, 48 मेरा टोटल वर्क आ गया। तो इसके बेसिस पे पर डे वर्क कितना कर रही है? पर डे वर्क कितना कर रहे हैं? ए जो है वो 2 कर रहा है, बी 3 कर रहा है, जब तीनों साथ में मिल रहे तो 6 कर रहे हैं। अब 6 में से 2 और 3 5 तो ए और बी ही कर रहा है, दैट मीन्स सी कितना कर रहा है उसमें से? 1 यूनिट पर डे। सी अगर 1 यूनिट काम करेगा तो वो अगर अकेला काम करेगा 48 यूनिट, तो कितने दिन ले लेगा? 48 डेज ले लेगा। तो इसका आंसर क्या आएगा? ये ऑप्शन नंबर ए, 48 डेज। आगे देखिए। अ लेंथ ऑफ अ ट्रेन 700 मीटर लॉन्ग इज रनिंग एट अ स्पीड ऑफ 72 किलोमीटर पर आवर। आपको पता है जब आपका ट्रेन का कंसेप्ट हो, ट्रेन का क्वेश्चन हो, ऐसे लेंथ प्लेटफॉर्म की या किसी की ऐसे हो, तो मेरे को स्पीड को हमेशा मीटर पर सेकंड में ही रखना सही रहता है। तो 72 को पहले ही आप कर लो मीटर पर सेकंड में। जब आप मीटर पर सेकंड में पहले ही कर लोगे इसको, तो आपका मीटर पर सेकंड में कितना आंसर आएगा? कितना आंसर आएगा? ये मेरा हो गया यहाँ पे तो 20 मीटर पर सेकंड मेरा, तो यहाँ पे जब मीटर पर सेकंड में लिखूंगा तो मेरा 20। ठीक है, अब ये जो स्पीड है किसके इक्वल है? टनल को कर रहा है 1 मिनट में पास, 1 मिनट, 1 मिनट मतलब 30 60 सेकंड, 60 सेकंड यहाँ लिख दिया। और लेंथ कितनी कवर कर रहा है? एक तो ट्रेन अपनी खुद की लेंथ कवर कर रहा है प्लस टनल की, तो ये जो टनल की लेंथ यहाँ से आ रही है निकल के, वो मेरी कितनी आ रही है? 500 मीटर। इसके बेसिस पे जो टनल की लेंथ निकल के 500 मीटर आई, और इसका आंसर क्या आ गया? ऑप्शन नंबर ए, 500। आगे देखिए। अ ट्रेडर लिस्ट हिज आर्टिकल 20% अबव हिज कॉस्ट, अलाउ अ डिस्काउंट ऑफ 10% ऑन कैश पेमेंट, हिज गेन परसेंटेज इज। ध्यान से देखो, मैंने क्या किया? कॉस्ट प्राइस को 100 मान लिया, उसके बेसिस पे ये मार्केट प्राइस कितना रख रहा है? कितना रख रहा है आर्टिकल का? ट्रेडर लिस्ट प्राइस जो होता है वो क्या होता है? मार्केट प्राइस कितना रख रहा है? वो 120 रख रहा है। अब उसके ऊपर वो 10% डिस्काउंट दे रहा है, तो -10% ऑफ 120 किया मतलब 12 माइनस कर दिया, तो 108 यूनिट जो हो गया उसका सेलिंग प्राइस। के बेसिस पे गेन कितना आया मेरा? 8 यूनिट आया। तो आप कहोगे सर 8 यूनिट को आपने 8% कैसे लिख दिया? देखो, मैंने कॉस्ट प्राइस को 100 अज्यूम किया, 100 के बेसिस पे 8 यूनिट अगर उसका गेन है, परसेंटेज में भी क्या आएगा? कितना गेन हुआ? अपॉन कॉस्ट प्राइस इनटू 100, परसेंटेज के बेसिस में भी उतनी ही वैल्यू आएगी, इसलिए मैंने सीधा सीधा परसेंटेज लिखा। ठीक है, चलिए आगे देखिए। द साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल आर इन रेशियो एंड इट्स पेरिमीटर इज, रेशियो जो है वो मेरे को यहाँ पे, रेशियो स्किप हो गई है यहाँ पे, रेशियो थी 1/3, 1/4, 1/5, ये मेरी रेशियो थी, ये मेरी रेशियो थी, यहाँ पे स्किप हो गई। एंड इट्स पेरीमीटर इज 94, द लेंथ ऑफ द स्मॉलर साइड इज, तो ये मेरी रेशियो है। इस रेशियो को फ्रैक्शनल फॉर्म से हटा के मैंने एक इंटीजर फॉर्म में रेशियो बना दी। क्या किया? इसका एलसीएम लिया तीनों का, इन तीनों का एलसीएम लिया तो 60 आ गया, 60 से मल्टीप्लाई कर दिया सबको, तो ये मेरे पास साइड रेशियो है, ये मेरे पास साइड रेशियो है।
जब साइड रेशो ये आ गई, मैंने सपोज कर लिया कि तीनों साइड जो है वो इतने इतने सेंटीमीटर है, 20x, 15x और 12x सेंटीमीटर। यहाँ से x की वैल्यू मेरी कितनी आ रही है, 2 मीटर। x की वैल्यू मेरी कितनी आ रही है, 2 मीटर। तो यहाँ से स्मॉलेस्ट साइड की वैल्यू कितनी होगी, 12x, विच इज 12 × 2 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर उसका आंसर है। ये हमारे फर्स्ट 20 क्वेश्चन थे, और आगे हम आगे के 20 क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अब 21st क्वेश्चन देखिए। इतना ऐड करना है कि जो मिक्सचर है वो उसमें मेरा 10 की जगह 20% वाटर। अब देखो ये मिल्क तो मेरा सेम ही रहेगी क्वांटिटी, ये क्वांटिटी जो है पहले 90 थी, राइट, 10% में वाटर, तो ये 90 था, वो घट के 80 हो रही है, परसेंटेज में ये कम कम हो रहा है, लेकिन ये क्वांटिटी जो इसकी है मिल्क को हम निकाल नहीं रहे या डाल नहीं रहे, वो तो उतनी की उतनी रही, 36 लीटर। तो 80% मेरा अगर 36 लीटर के इक्वल है, 80% जो मेरा है 36 लीटर के इक्वल है नई क्वांटिटी में, तो 20% वाटर कितना आएगा उसके हिसाब से, 20% वाटर मेरा जो क्या आएगा, 100% आ गया 45, वाटर कितना आ गया 9 लीटर, वाटर मेरा 9 लीटर आ गया। ये हर जगह लीटर के जो स्पेलिंग है गलत लिखे हुए हैं, कमी पे LITRE, LITAR और LITER। चलो कोई इशू नहीं, मैथ्स में स्पेलिंग की कोई जरूरत नहीं है, हम इंग्लिश नहीं कर रहे, मैथ्स कर रहे हैं। तो वाटर मेरे पास 9 लीटर है, और पहले 4 लीटर था, मतलब कितना ऐड किया मैंने, 5 लीटर, 5 लीटर वाटर ऐड किया मेरे को 20% बनाने के लिए। तो इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए 5 लीटर, ऑप्शन नंबर ए 5 लीटर जो है वो उसका सही आंसर है। आगे देखिए क्वेश्चन मेरा DI बेस्ड है। क्वेश्चन कैज द प्रॉफिट ऑफ अ कंपनी इज गिवन बिलो, प्रॉफिट दिया हुआ 2008, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 में कितना हुआ, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, इन हाउ मेनी इयर्स द प्रॉफिट वाज अबव एवरेज। तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, एवरेज निकालना पड़ेगा। एवरेज प्रॉफिट निकाला मैंने, डिवाइडेड बाय 7 करके ऐड कर दिया सबको, और जो मेरा आंसर आया वो कितना आया, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू हाउ मच, 87, 8.7, नॉट 87, 8.7 करोड़, इतना मेरा जो है वो एट द एवरेज मेरा प्रॉफिट आ रहा है। अब इससे ज्यादा प्रॉफिट किस किस ईयर में है, 2004 में है, 5 में है, 6 में है, 7 में है, 4 साल कुछ ऐसे हैं जिसमें एवरेज प्रॉफिट से ज्यादा मेरा प्रॉफिट है। तो मेरा ऑप्शन क्या आएगा इसका, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, द लोन डिस्ट्रीब्यूटेड बाय 5 बैंक्स फॉर 3 इयर्स आर गिवन बिलो, ए बी सी डी ई 5 बैंक है, 2005 में कितना लोन दिया, 2006 में कितना दिया, 7 में कितना दिया, वो भी मेरे पास डाटा है, ठीक है। और ये जो कितना लोन दिया है इसका कुछ यूनिट नहीं बताया गया, ठीक है, हमें कुछ यूनिट करना भी नहीं है, कोई कहीं पे पूछा भी नहीं, बोला क्या है, बट परसेंटेज इंक्रीज ऑफ डिसबर्समेंट डिसबर्समेंट ऑफ लोन ऑफ ऑल बैंक टुगेदर फ्रॉम 2005 टू 2007। 2005 से 2007 में जाते जाते कितना जो है लोन जो डिस्ट्रीब्यूट किया गया वो कितना परसेंट इंक्रीज होगा, ये उसका क्वेश्चन। क्या करूंगा मैं, सिंपली इसको ऐड करूंगा, कितना आएगा, 2005 में टोटल कितना है ये टोटल देखूंगा, टोटल जो कर रहा हूँ मेरे पास कितना आ रहा है, 5, 5, 10, 12, 120 टोटल आ रहा है, और यहाँ पे मैं टोटल कर रहा हूँ तो 156 आई गेस, 156 यहाँ पे टोटल आ रहा है, राइट। दैट मींस कितना इंक्रीज हुआ लोन, 36 इंक्रीज हुआ ऑन द बेसिस 120, कितना परसेंट बन गया, कितना परसेंट बन रहा है, ये बन रहा है 30% इंक्रीज हो रहा है। क्या आएगा आंसर इसका, ऑप्शन नंबर ये देखिए, 2005 में 120 था, 2007 में 156 हो गया, कितना इंक्रीज हुआ, 36 ऑन द बेसिस ऑफ 120% इंक्रीज कितना आ गया। हियर बाय बस एंड कार आर ₹5 एंड ₹14 पर किलोमीटर रिस्पेक्टिवली, अ मैन हु ट्रेवल्स टू 20 स्पेंड्स
2,217 रुपीज इन गोइंग अ पार्ट ऑफ डिस्टेंस बाय बस एंड रिमेनिंग। वाओ, ये देखो, ये हमारे रिमेनिंग के स्पेलिंग भी देखो कितने अच्छे लिखे हुए हैं। रिमेनिंग का रीमिंग बन गया, तो यहाँ पे रिमेनिंग है, ठीक है। द रिमेनिंग इन कार, ठीक है। कुछ पार्ट वो बस में ट्रेवल करता है, कुछ पार्ट वो कार में ट्रेवल करता है। इतने पैसे उसके लगते हैं टोटल, और उसने दिया हुआ कि बस का पर किलोमीटर फेयर क्या है और कार का पर किलोमीटर फेयर क्या है, और डिस्टेंस भी दिया हुआ है। मैंने क्या किया, मैंने मान लिया बस में वो एक्स किलोमीटर ट्रेवल कर, बस में अगर एक्स कर रहा है तो कार में कितना कर रहा होगा, टोटल मेरे पास 220 है, कार में कितना कर रहा होगा, 220 माइनस एक्स किलोमीटर, राइट। अब बस में एक्स कर रहा है तो उसका 5 रुपए लग रहा है 1 किलोमीटर का, एक्स किलोमीटर का कितना लगेगा, 5 है। और कार में कितना लगेगा, जितने किलोमीटर इंटू 14, ये मेरे को गिवन है, 2,270 रुपए लग रहे, 2,270 रुपए लग रहे थे। बस इसको इक्वेट किया, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास, बस से कितना ट्रेवल कर रहा है, 90 किलोमीटर, बस से 90 कर रहा है। तो मेरे को पूछा किसका, कार का पूछा है, तो 90 माइनस कर दूंगा 220 में से, कितना कर रहा है, 130 किलोमीटर कर रहा है वो ट्रेवल बाय कार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। द सर्फेस एरिया ऑफ स्फीयर इज सेम एज द टोटल सर्फेस एरिया ऑफ सिलेंडर हुज हाइट इज 4 सेंटीमीटर एंड द डायमीटर ऑफ द बेस इज 8 सेंटीमीटर, देन द रेडियस ऑफ स्फीयर इज। देखो, सरफेस एरिया जो है, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर जो है वो मेरे को किसके इक्वल दिया है, टोटल सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर, टोटल डी है यहाँ पे, टोटल सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर। मैंने इक्वेट कर दिया, आर बड़ा आर जो है मैं स्फीयर का रेडियस ले रहा हूँ, छोटा आर जो है वो सिलेंडर का रेडियस ले रहा हूँ, और एच जो है वो मेरी हाइट है, एच जो है मेरी हाइट है। तो इसके बेसिस पे मैंने इक्वेट किया इसको, मेरे को गिवन क्या है, मेरे को सिलेंडर का हाइट गिवन है और सिलेंडर का रेडियस गिवन है, वो मैंने पुट किया, वहां से मेरे को स्फीयर का रेडियस आ गया, रेडियस का स्क्वायर आ गया 16, तो स्फीयर का रेडियस कितना आ गया इसके बेसिस पे, रूट ऑफ 16 विच इज 4 सेंटीमीटर, विच इज 4 सेंटीमीटर। आगे देखिए, द प्रोडक्शन ऑफ कंपनी 2012 was 468 ton. If it increased by 15% in first year and decreased by 8% in second year, then the production of the company after 2 years was. क्या किया मैंने, देखो बहुत बेसिक कर सकते हैं आप, बहुत बेसिक क्वेश्चन कर सकते हैं। मैंने क्या किया, ओवरऑल चेंज देखा कितना, 5.8, तो इसका मैंने का मैंने 5.8 निकालना है, 5.8% निकालना है मैंने इसका, 46 का, तो 46 का जो 5.8% निकालोगे वो कितना आएगा, 27 आएगा, 0.8%, 5.8% निकाला इसका, कितना आ गया मेरे पास, 27.144। मेरा टोटल प्रोडक्शन आफ्टर 2 ईयर कितना टन हो गया, इसमें से इतना ऐड किया, 495.144 टन। तो या मेरा, ये मेरा जो आंसर है किसके बराबर है, बी, ऑप्शन नंबर बी, 494.1, उन्होंने 2 डेसिमल तक का आंसर निकाला हुआ है, तो इसका आंसर ये होगा ऑप्शन। आगे देखिए, थ्री ऑफ द फॉलोइंग आर अलाइक इन अ सर्टेन वे सो फॉर्म अ ग्रुप, विच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट बिलोंग टू ग्रुप। चलिए देख लेते हैं, स्पेन क्रोएशिया इटली ब्राजील, स्पेन क्रोएशिया इटली ब्राजील, वर्ल्ड ज्योग्राफी के बारे में थोड़ी नॉलेज होगी आपको, तो ये स्पेन हो गया, क्रोएशिया हो गया, इटली हो गया, ये हमारी यूरोप की कंट्रीज हैं। और यहाँ पर ब्राजील की बात करूं तो वो मेरी लैटिन अमेरिका, यहाँ कह देते हैं उसको साउथ अमेरिका, साउथर्न अमेरिका, राइट, लैटिन अमेरिका, साउथर्न अमेरिका हम कह देते हैं वो उसकी कंट्री, ब्राजील हमारी लैटिन अमेरिका की कंपनी। आपको पता है कि ब्राजील के अंदर दुनिया का सबसे जो घना हमारा जंगल है वो पाया जाता है, कौन सा, एमेजोन, राइट, एमेजोन पाया जाता है। चलिए, तो ये हो गया हमारा ऑन द बेसिस ऑफ ज्योग्राफी। आगे देखो, फिनिक्स, मायामी, नैशविले, बोस्टन, चार मेरे पास सिटीज हैं, चारों की चारों सिटीज जो हैं वो मेरी उसकी यूएस की है, और इसमें से पूछ रहा कि कौन सी सिटी जो है वो इनमें से अलाइक है, ठीक
तो एज फार एज आई नो ये जो है वो काफी हमारा इंडिया में इस तरह क्वेश्चन आना बहुत ही गलत है, क्योंकि इतनी नॉलेज डीप जो है वो यूएस की वो हमें नहीं, और हमें कभी करवाया भी नहीं जाता, राइट। तो इस तरह की नॉलेज जो है वो नहीं होती हमें, इस तरह का क्वेश्चन डालना बिल्कुल गलत है। लेकिन फिर भी अगर उन्होंने डाला, तो मैंने एक पैटर्न देखा है यहाँ पे कि जो हमारे फिनिक्स, नैशविले और बोस्टन, ये तीन जो है वो एक उनके स्टेट के कैपिटल्स थे, ये उनके स्टेट के कैपिटल्स थे। तो ये जो मायामी है वो स्टेट का कैपिटल नहीं, मायामी जो है वो एक स्टेट का कैपिटल नहीं है। इसके अलावा जो जो तीन है ये जो स्टेट के कैपिटल है, मायामी स्टेट का कैपिटल नहीं है, इसलिए मैंने लगा दिया मायामी। अदरवाइज आई डोंट नो क्या हो सकता है इसका आंसर, क्योंकि ये ज्योग्राफी में इतना डीप तो आईएएस वालों को भी नहीं पता होता कि मायामी में के यूएस के कितने स्टेट्स हैं और उसके बेसिस पे कौन कौन सी ये सिटी है, राइट। तो इतनी डीप में क्वेश्चन पूछना थोड़ा डिफिकल्ट है, और ये एक तरह का क्वेश्चन कोई भी नहीं कर सकता, बहुत रेयर चांस है। चलिए आगे देखिए। थ्री ऑफ द फॉलोइंग फोर्स आर अलाइक इन अ सर्टेन वे, सो फॉर्म अ ग्रुप, व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट बिलोंग टू ग्रुप। तो आपका जो बैकग्राउंड है वो है कंप्यूटर बैकग्राउंड, तो अगर आपका कंप्यूटर, आपको पता होगा बेसिक के बारे में, फोरट्रेन के बारे में, कोबिल के बारे में, ये तीनों कुछ एक तरह की चीजें आपने सुनी होगी। क्या है ये? कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग ये हाई लेवल है, ये मतलब थोड़ी हाई लेवल बेसिक है, और ये थोड़ी लो लेवल आ जाती है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। ये तीन कंप्यूटर प्रोग्रामिंग है, राइट। बट ये पार्ले जो है वो कोई कंप्यूटर प्रोग्रामिंग तो है नहीं, तो इसलिए क्या आएगा इसका ऑप्शन? चलिए अब हमारे आ जाते हैं मिसिंग द नंबर बेस्ड क्वेश्चन। तो यहाँ पे जो पैटर्न है वो हमें देखने पड़ते हैं, कौन सा जो पैटर्न है मेरा दो में सेटिस्फाई हो रहा है, तीसरे में मैं वही लगा दूँ, राइट। तीसरे में हम वही लगाने हैं, तो मैंने दो में लिखा, ये देखो 7 + 9 = 16, -4 किया 12, राइट। अब यहाँ 1 + 4 = 5, -1 किया 4 आ गया, तो मैं क्या करूंगा, 6 + 5 = 11, -2 करूंगा 9 आ जाएगा, मैंने लगा दिया इसके लिए ऑप्शन नंबर ए 9। अब यहां देखो बहुत ही सिंपल वे से चल रहा है, क्या चल रहा है, स्क्वायर, 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर यहाँ पे अगर आए तो 5 का स्क्वायर 25, 6 का स्क्वायर 36, 7 का स्क्वायर 49, 8 का स्क्वायर 64, 9 का स्क्वायर, तो इस तरह से चल रहा है। तो दैट मीन्स 4th का स्क्वायर ही होगा यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे, क्या आंसर आएगा इसका, 4th का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर टू। आगे देखिए, मेरे को नंबर ऑफ ट्रायंगल्स ढूंढने हैं इस फिगर में, इस फिगर में नंबर ऑफ ट्रायंगल्स ढूंढने हैं, तो फिगर थोड़ी सी यहाँ पे अच्छी ये फिगर है, साथ में जुड़ा हुआ है, ठीक है, फिगर ये जो है वो साथ में जुड़ा हुआ है, ये ट्रायंगल जो है बीच में साथ में जुड़ा हुआ है, तो इसमें मेरे नंबर ऑफ ट्रायंगल। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं, आपको अगर फिगर, काउंटिंग फिगर मैंने अगर बताया हो आपसे, इस तरह की अगर फिगर हो तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने बन जाते हैं? आप कहोगे कि सर 8 बन जाते हैं, बिल्कुल सही, 8 बन। अब इसके बेसिस पे तो 8 बन के, अब उसके अलावा 2 और 9 आई हैं मेरे पास, 2 और 9 लाइनें आई हैं, उसके बेसिस पे और कितने ट्रायंगल बन रहे हैं? अच्छा, इसके बेसिस पे मैं ट्रायंगल देखूंगा कितने बन रहे हैं, तो ये वाला ट्रायंगल हो गया, राइट, ये एक ट्रायंगल हो गया, उसके साथ ये हो गया, मतलब यहाँ पे भी 2 हो गए, तो 1 2 3 4, तो यही। फिर अगर इसको मैं टोटल को लेके चलूं, यहां से यहां ये वाला ये हो गया मेरा 5, राइट। और मैं क्या देख सकता हूं, और मैं देखता हूं कि ये एक ट्रायंगल बन रहा है यहां से ये, एक ये बन रहा है, वैसे ही एक यहाँ पे बन रहा है, और 2 और आगे, मतलब 5 + 2 = 7, 7 मेरे इन 2 लाइनों की वजह से एक्स्ट्रा बन रहे, 7 मेरे 2 लाइनों की वजह से एक्स्ट्रा बन रहे, तो 8 + 7 यहाँ पे 15 हो गए मेरे ट्रायंगल। क्या आंसर आया इसका? सी, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, फाइंड द मिसिंग नंबर फ्रॉम द गिवन रिस्पॉन्सेस। तो हम यहाँ से जब चलना शुरू हुए, 4 × 1 = 4, क्या पैटर्न बन रहा है, 4 4 8 24 96 480, तो मैं क्या देख रहा हूँ, ये मल्टीप्लिकेशन हो रही है एक बड़े नंबर के साथ, मल्टीप्लिकेशन हो रही है एक बड़े नंबर के साथ, तो यहाँ 2 के साथ होगी 8 आ गया, 8 के साथ
के साथ होगी 24 आ गया, यहाँ 4 के साथ होगी, क्लॉकवाइज चल रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है एक बड़े नंबर से और आंसर दे रहा है, क्लॉकवाइज चल रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है एक बड़े नंबर से और आंसर दे रहा है। इसके बेसिस पे 480 × 6, 480 × 6 यहाँ पे आएगा, वो कौन सी वैल्यू है, 288, नंबर सी जो है मेरा सही है। आगे देखिए, फाइंड द मिसिंग टर्म इन दिस सीरीज, फाइंड द मिसिंग टर्म इन दिस सीरीज। पहले तो आप देखोगे ये सीरीज बहुत ही पजल करने वाली है, क्या करूं, तो बेटर क्या होता है कि इसको इस तरह की बजाय मिक्स्ड मिक्स्ड फ्रैक्शन की बजाय एक सिंपल फ्रैक्शन में रख लो, पी बाई क्यू में रख लो, तो क्या आता है वहां से, 100/9, 25/2, राइट, और 100/7, और यहाँ पे क्या आएगा, 100/6, ये आ रहा मेरा। तो यहाँ तो मेरे को समझ आ रहा है, जैसे 9 है यहाँ पे, 7 है, 6 हो गया, तो ऐसे नीचे की वैल्यू कम, यहाँ पे तो मैं क्या करूं, अगर इसको मैं 100 में लिखूं तो 100/8 लिख सकता हूँ, वही मैंने इसको 100/8, इसके बेसिस पे जो नेक्स्ट टर्म होगी क्या होगी मेरी, 100/5, 100/5 होता क्या है, 20, इसका क्या आंसर आएगा। चलिए आगे देखिए, क्यूब पेंटेड येलो ऑन ऑल द फेसेस एंड इज कट इनटू 27 स्मॉल क्यूब्स, हाउ मेनी स्मॉल क्यूब्स आर पेंटेड ऑन वन फेस। आपको पता है कि नंबर ऑफ क्यूब्स अगर जितने होते हैं मेरे, नंबर ऑफ क्यूब्स का रूट करूंगा तो उसकी वैल्यू, क्यूब रूट करूंगा उसकी वैल्यू मेरे एन के इक्वल होती है, एक एज से कितना कट हो रहा है मेरा एन होता है, एक एज से कितना कट हो रहा है वो मेरा एन होता है, तो 27 का क्यूब करूंगा 3, एक जो एज होता है, एक लाइन होती है, उससे मेरे 3 पार्ट हो रहे हैं, ये मेरे को पता चलेगा, उससे मेरे 3 पार्ट हो रहे हैं, 1, 2 और 3, तो 2 कट बचेंगे, 3 पार्ट हो गए, ठीक है। इसके बेसिस पे उसने मेरे को पूछा है कि स्मॉल क्यूब में कितनों का वन फेस है, आपको पता है ये फॉर्मूला मैंने करा हुआ क्यूब एंड डाइस में, जब वन फेस वाला पूछता है तो n-2 का स्क्वायर × 6 हो जाता है, इसका आंसर क्या आ जाएगा, 6 क्यूब, तो 6 क्यूब मेरे ऐसे हैं जो एक साइड से पेंटेड। आगे देखिए, व्हाट मस्ट बी एडेड टू द नंबर 3, 7, 13 सो दैट दे आर इन कंटीन्यूअस। देखो मैं आपके समझने के परस्पेक्टिव से, ये तो मैंने आपको सोल्यूशन दे दिया, आपको समझने, आपको समझ लग गए उसके परस्पेक्टिव से, ये तो मैंने सोल्यूशन दे दिया, पर मैं ये सोल्यूशन कभी नहीं करता, मैं इस तरह से कभी नहीं करता, मैं क्या करता हूँ, वैल्यू ही पुट करके देख लेता हूँ, यहाँ पे क्या बन रही है, 8, 12, 18, ये सही चल रहा है, 2/3, 2/3, पहले पे ही आ गया, दूसरे पे जाऊंगा तो क्या आ रहा है, चलो दूसरे का भी देख लेते हैं, 9, 13 और, ये तो a/b = b/c नहीं बन रहा, आगे देखो 10, 14, 20 ये भी नहीं बन रहा, a/b, b/c, राइट, आगे देखो 11, 15 और ये भी नहीं बन रहा, ये मेरा बन रहा था 8/12, ठीक है, इसके बेसिस पे आंसर। ये एक्स निकालना बहुत लेंथी चला जाएगा, पता नहीं कहाँ तक जाएगी, आपको आर्ड इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा, मे भी ना करना पड़े, मे भी लीनियर हो जाए, काफी टाइम लगेगा, यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखो तो आपका सीधा आंसर आ जाएगा। द रेडियाई ऑफ टू सिलेंडर्स आर इन रेशियो 2:3, देयर हाइट्स आर इन रेशियो 5:3, द रेशियो ऑफ देयर वॉल्यूम्स आर, तो रेडियस और हाइट की रेशियो में वॉल्यूम के रेशियो में जब पुट कर दूंगा तो मेरा आंसर अपने आप आ जाएगा, पाई आपको पता है कॉमन है तो इसमें रेशियो का इफेक्ट तो पड़ेगा नहीं, तो ये तो पाई तो कट गया मेरा इसकी रेशियो में, r1 r2 की रेशियो 2/3 थी वो उसका स्केयर कर देंगे क्योंकि दोनों रेडियस का स्केयर हो रहा है, h1 h2 की रेशियो 4 5/3 थी वो वैसे पुट कर देंगे, तो इसके बेसिस पे वॉल्यूम की रेशियो क्या आ गई है, 20:27, क्या आया आंसर इसका, 20:27 मेरा आंसर आया, रेशियो किसका, वॉल्यूम, क्या आएगा इसका आंसर, ए या बी, इसका आंसर आएगा बी, जिस रिस्पेक्ट में रेशियो दिया उसी रिस्पेक्ट में मेरे को रेशियो बतानी है। इफ द हाइट ऑफ द कोन इज डबल देन इट्स वॉल्यूम इज इंक्रीज, देखो हाइट को चेंज करते हैं तो वॉल्यूम में भी उतना ही चेंज होता है, क्योंकि हाइट जो है वो एक ही बार में मल्टीप्लाई होती है, उसका कोई स्क्वायर क्यूब नहीं होता, तो जितना चेंज हाइट का होगा उतना वॉल्यूम का होगा, तो हाइट अगर
डबल हो रही है तो वॉल्यूम भी डबल होगा। वॉल्यूम डबल होने का मतलब क्या है कि 100% इंक्रीज कर रहा है, 100% का 200% हो रहा है, दैट मींस 100% इंक्रीज कर रहा है। तो इस केस में आंसर क्या आएगा, कितना वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, 100%, 100%। ठीक है, आगे चलिए। द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फोर डिजिट विच इज डिविजिबल बाय ईच वन ऑफ द नंबर 12, 18, 21 एंड 22। देखो क्या किया, एलसीएम ले लिया इसका, मेरा एलसीएम आया 2522, 2522 मेरा एलसीएम। अब ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर होता क्या है, 9999। मैंने इसको 252 जो है इसका एलसीएम आएगा, 252 से डिवाइड करूंगा तो आंसर इसका क्या आएगा, 170। रिमाइंडर मेरा 171 आ रहा, मतलब ये उससे कट नहीं रहा पूरा, उससे थोड़ा सा ज्यादा है। जितना ज्यादा वो मैं अगर माइनस कर दूं तो हाईएस्ट फोर डिजिट नंबर जो कि इससे डिविजिबल है कितना आ रहा है, 9828। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। तो आपका लास्ट क्वेश्चन बचा है अभी एप्टीट्यूड का, ध्यान से देखिए। फाइंड द ऑड मैन आउट इन द फॉलोइंग सीरीज का क्वेश्चन है, सीरीज का क्वेश्चन है हमारा। और यहाँ पे एक्चुअल में ये जो क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन में ये वैल्यू नहीं है, देख रहे हो आप, क्वेश्चन में ये वैल्यू नहीं है, क्वेश्चन में ये वैल्यू बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या हो सकता है, अगर मान लो 3 2 4, यहाँ क्योंकि यही मेरे को डिफरेंस लग रहा है, क्योंकि बाकी आप देखोगे मेरे को कोई पैटर्न नहीं दिखा, मैंने देखा प्लस माइनस करके, इतना कम ज्यादा हो रहा, मल्टीप्लिकेशन में आ जाए, कुछ स्क्वायर में क्यूज में आ जाए, कुछ नहीं दिखा। बट मेरे को ये दिखा कि इनका मैं डिजिट सम करता हूँ तो वो मेरे को 10 आता है, बाकी सबका मैं डिजिट सम करता हूँ तो मेरे पास 10 आता है, लेकिन 324 का करता हूँ तो वो नहीं आता, बाकी सबका 10 आ रहा है। जितने भी मेरे पास ऊपर लिखे हुए हैं ना, सबका मेरा डिजिट सम 10 ही आ रहा है, ये जो वैल्यू है वो मेरे पास नहीं है। ये कहीं पे भी हो सकती है, अब ये मिसिंग हो गया नंबर, अदरवाइज ये कहीं पे भी हो सकती है, मान लो 324 यहाँ पे कहीं पे भी हो सकती है, उन्होंने ऊपर लिखना थोड़ा मिसिंग हो गया, लेकिन आंसर के बेसिस पे आप समझ सकते हो। इसमें भी आपका लॉजिक के अंदर क्वेश्चन भी कैसे हो उसमें भी लॉजिक लग रहा है, पर ये उनको उनका गलती से हो गया, ये 34 324 वहां पे लिखा होना चाहिए था, इसका जब मैं डिजिट सम करता हूँ मेरा 10 नहीं आता, दैट मीन्स ये कुछ एक अलग है बाकी सब में से, इसका आंसर आएगा 3। ये थे आपके BHU के 2017 के क्वेश्चंस, आपके 2017, 2018, 2019 के क्वेश्चंस अभी अपलोड हो चुके हैं, और जल्दी से जल्दी जाइए उसको देखिए, पैटर्न कैसे आता है, कैसे उसको सॉल्व करना है, किस वे से हमने उसको वे फॉरवर्ड सॉल्यूशन को देखना है, और कैसे कम से कम टाइम पे हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ठीक है, पेपर में क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए ये आपको देखना है, वो आप देख सकते हैं। और इसके बाद जो आपका पेपर है आई गेस 26 अगस्त को है, तो ऑल द बेस्ट फॉर दैट एंड विल मीट यू आफ्टर योर एग्जाम्स। ओके ओके गाइस, हैव अ नाइस डे।